हेलो दोस्त, हम आए थे घूमने के लिए। तब हम देखे कि खेत में हमारा खेत या चढ़ चुका है भाई साहब, देख सकते हैं। तभी मुकेश भाई आए हैं लगाने के लिए। देखिए ये क्लिप उलिप लगा लिए हैं। देखिए आप देख सकते हैं हमारा खेत कितना भी चढ़ चुका है भाई साहब। हम क्या बताएं आप सबको कि एक खेत में चरा देते हैं लोग घुसा कर। देखिए आप देख सकते हैं ये सब चढ़ चुका है मेरे भाई। अब क्या बताएं, हम सब लोग सब परेशान हो चुके हैं। गाय बैल सब चरा देते हैं यार। देख सकते हैं ये कितनी दूर भरे में चरा हुआ है। देखिए देखिए वहाँ भी चढ़ चुका है, वहाँ भी हम क्या बताएं भाई साहब।